बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट 600 जीवन नेलाणी भयंकर बात्या सेन्यार सबुठार अधिक क्षतिग्रस्त होइछि इंडोनेशिया एबड़ बात्या डिटुआ प्रभाव में राज्यर किछि जिले में वर्षा नहीं संभावना सेबड़े 3 दिन पर राज्य को फेर शीत 3 डिग्री कम रातिर तापमात्रा जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तबे 600 हजार जीवन नेलाणी भयंकर बात्या सेन्यार ओडिशा आसिलानी सिना दक्षिण पूर्व एशिया भयंकर विभीषिका रचिछि सेन्यार इंडोनेशिया थाईलैंड और मालयेशिया रे बात्या प्रभाव होइतवा भयंकर बन्या और भूस्खलन रे प्राय 600 रु 1000 लोकंक जीवन जाइतवा सूचना रहिছে इंडोनेशिया सबुठारु अधिक क्षतिग्रस्त होइছে भूस्खलन जोगो अनेक गाँ विच्छिन्न हो जाइतवा बेले मृत्यु संख्या 400 रु 42 रे पहुंचीछि प्राय 400 रु अधिक लोक एबे भी निखोज अछंती 69,660 परिवार बासहरा हो पड़ते रास्ताघाट भांगी जाइथवारु उद्धार कार्य बाधा हेउछि अन्यपटे वर्षा प्रकोपरू रक्षा पाइबा क्लाउड सीडिंग करने को निर्देश देइछंती इंडोनेशिया राष्ट्रपति सेबड़े थाईलैंड रे भी तांडव रचिछि सेन्यार दक्षिण थाईलैंड रे एबे जाए 170 जनक मृत्यु होइछि मृतदेह रक्षा पाई डाक्तरखाना रे जागा अभाव फ्रिज थिबा ट्रक व्यवहार कर दउछि छात पर फसी रही लोकों पाखे हेलिकप्टर जोगे खाद्य पहुँचा जाउछि बन्या परिस्थिति एवं गंभीर जे 2025 सी गेम्स 11टी कार्यक्रम को बैंकॉक को स्थानांतर कर जाइछि मालयेशिया रे जदिओ मृत्यु संख्या एत अधिक नुहे मात्र हजार हजार लोक विस्थापित होइछन्ते मालयेशिया रे वर्तमान सुधा 2 जनकर मृत्यु होइछि उत्तर मालयेशिया पर्लिसर अधिकांश अंचल जलबंदी होता बेले 34,000 लोक सुरक्षित स्थान को स्थानांतर कर जाइछि बन्या जोगु रास्ताघाट ब्रिज एवं टेली जोगाजोग विच्छिन्न होइथिबारु उद्धारकारी दलंक पई चैलेंज सृष्टि होइछि एपटे 3 दिन पर राज्य को फेर शीत 3 डिग्री कमिब तापमात्रा बात्या डिटुआर सीधा सड़क प्रभाव ओडिशा पर नथिले मध्य दक्षिण ओडिशार किछि जिले में मेघुआ पाग सहित वर्षा संभावना रही आसंता 24 घंटे दक्षिण ओडिशार मालकानगिरी और कोरापुट रे किछि स्थान रे हल्कारू मध्यम धरणर वर्षा होई पारे सेपुरी आज गंजाम गजपति कोरापुट मालकानगिरी और रायगड़ा जिले में हल्का वर्षा नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र राज्यर अधिकांश जिले में सुखला पाग रहिबा सहित घन कुहुड़ी एवं किछि जिले में मेघुआ पाग रही आसंता 24 घंटे कोरापुट सुंदरगढ़ कंधमाल और कलाहांडी जिले में घन कुहुड़ी पर येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग बर्तमान राज्य में शीतर प्रभाव कम थिबा बेले आगामी 2 दिन जाए तापमात्रा में कौनसी परिवर्तन हेब नाही पर 2 रु 3 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा कमिया सहित पुणी शीत बढ़िबा नै संभावना रही एबड़े जोड़ा बात्यारे दोहली गला एशिया बात्या डिटुआ और सेनार रे हजारू अधिक मृत 4 देश प्रभावित पछक पछ 2टी शक्तिशाली बात्या प्रभावित है 4 देश बात्या सेन्यार और डिटुआर प्रभाव पड़ी एशिया महादेश एशिया महादेश इंडोनेशिया थाईलैंड श्रीलंका सहित भारत प्रभावित होती बात्या सेन्यार और डिटुआ भारत महासागर अंचल में व्यापक क्षयक्षति घटाई जो 1,000 रु अधिक लोक प्राण हरता बेले 10,000 रु अधिक लोक होगाक पड़ी विस्थापित प्रथम इंडोनेशिया तापर थाईलैंड पर श्रीलंका और पर भारत में बात्या ध्वंसलीला रचिछि एवं दक्षिण भारत को वर्षार भिजाऊँच तेज मालागा संधि में गभीर अवपात गत सप्ताह बात्या सेन्यार भाव व्यापक क्षयक्षति घटाइला यापर बात्या डिटुआ दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आसी श्रीलंकार माड़ होगापर भारत आड़ को मुहाई जदिओ भारत उपर बात्या सेन्यार प्रभाव पड़ नाला किंतु यह इंडोनेशिया और मालयेशिया को छारखार कर नवेम्बर 27 बात्या डिटुआ श्रीलंकार माड़ होई एवं दक्षिण भारत आड़ को बड़ वर्षा नहीं आसी बात्या सेन्यार इंडोनेशिया माड़ होता जो 500 जनक मृत्यु होता बेले 508 जन एवं भी निखोज अच्छा भूस्खलन और वर्षा जो अनेक रास्ता धोई जाइछि प्रशासन और नौसेना रिलीफ सहायता प्रदान करुछन्ते थाईलैंड रे बात्या सेन्यार पर सृष्टि होइछि बन्या परिस्थिति थाईलैंड दक्षिण भाग में केवल 176 जन प्राण हरैता बेले 20 लाख रु अधिक लोक प्रभावित होता जमापड़ी बात्यार होटेल और रेस्टोरेंट को प्राय 6,560 कोटी क्षति होता कृंगश्री रिसर्च आकलन कर बात्या डिटुआर प्रभाव में श्रीलंकार 334 जनक मृत्यु होता बेले 370 रु अधिक निखोज अच्छा एवं बात्या डिटुआर दक्षिण भारत आड़ को मुहाई बड़ वर्षा आनी दुर्बल होगा लगी विगत 24 घंटे तमिलनाडु में वर्षा 3 जन प्राण होता जानवाक मिली।